इंडियन रोड्स पे हर कोई गलती कर सकता है। सो वेलकम टू दी डे 10 ऑफ बिगिनर राइडर टू एडवांस सीरीज, जिसमें मैं आज आपको डिफेंसिव राइडिंग के बारे में बताने वाला हूँ। डिफेंसिव राइडिंग का मतलब स्लो चलाना नहीं होता, ये होता है स्मार्टली चलाना, जिसमें आपको ध्यान रखना है ब्लाइंड स्पॉट्स का और एक सेफर डिस्टेंस को फॉलो करते हुए चलना है। हॉर्न्स और इंडिकेटर का बहुत ही अच्छे से यूज करना है क्योंकि एक्सीडेंट से बचाता है। एग्रेसिव राइडिंग ज्यादा दूर तक नहीं ले जाएगी आपको, बट एक डिफेंसिव राइडिंग आपको बहुत लंबा राइडर बनाएगी। तो अपने ईगो को साइड रखो और थोड़ी अवेयरनेस फैलाओ। सेव कर लो इस रील को और सारे एग्रेसिव राइडर को सेंड कर दो, और अगर आप डिफेंसिव राइडर हो तो कमेंट जरूर कर देना और फॉलो कर लो मेरे को ऑन वेडन व्लॉग्स एंड वेडन रिव्यूज, क्योंकि मैं ही आपको बाइकिंग की फील्ड का सिग्मा बनाऊंगा। जब तक लिए जय हिंद, जय भारत।